बहू किचन में रोटियां बेल रही थी। गरम गरम तवे की सीटी और मसालों की खुशबू से रसोई महक रही थी। इतने में बाहर से सास की आवाज आई। बहू, बच्चा रो रहा है, जरा देख तो ले। बहू ने हाथ का आटा पोंछा, गैस धीमी की और जल्दी जल्दी बाहर आई। आंगन में सास गोदी में पोते को लिए खड़ी थीं। बच्चा रोते रोते हिचकियां ले रहा था। बहू ने बच्चे को गोद में लिया, छाती से लगाया और झूले की ओर चलते हुए धीरे धीरे थपकी देने लगी। सास ने देखा कि बच्चा मां की गोद में आते ही चुप हो गया। सास की आंखें पल भर को भीगी। कभी उन्होंने अपनी बहू को पराई समझा था, पर आज वही बहू उनकी जिंदगी की सबसे गहरी रिश्तेदारी बन गई थी। धीरे से उन्होंने कहा, बहू, तू खाना रहने दे, मैं देख लूंगी, तू बच्चे के पास बैठ जा। बहू ने आश्चर्य से सास को देखा और पहली बार दोनों की आंखों ने वो कहा जो शायद शब्द नहीं कह पाए।